जैन सर। हेलो सर, आई एम कर्नल अमित कहलावत, आई एम द न्यू कमांडिंग ऑफिसर हेड ऑफ कैसेलरी। अधिकारी महोदय, 35 बटालियन एनसीसी पूर्णिया, कर्नल अमित सर, एओ माननीय कर्नल मनीष वर्मा सर, स्टेज पर विराजमान विद्या विहार आवासीय विद्यालय के प्रिंसिपल निखिल रंजन सर, डॉक्टर रंजित कुमार पॉल सर, आप सभी का सादर अभिनंदन है आज की इस विशेष सभा में, जो कि आज का थीम है एक पेड़ माँ के नाम वन महोत्सव में, जिसमें आपके सामने विद्या विहार के नव रूप बच्चे, जो कि एक नई जीवन एक नई दिशा लेके आगे बढ़ रहे हैं इस दुनिया में, एक अपनी अलग छाप छोड़ने के लिए एनसीसी की वर्दी में बैठे हुए हैं, जो कि वास्तव में एक रंग बिरंगे खिले हुए फूल के समान हैं, जो कि निश्चित रूप से किसी न किसी जगह में जाएंगे तो अपनी एक छाप जरूर छोड़ेंगे, नए आकार लेते भारत के नए स्वरूप। नन्हे बच्चे, आज का जो कार्यक्रम है वन महोत्सव का, इसके अलावा एक इंट्रोडक्शन का भी सेशन है, तो आपके सामने ये सारे बच्चे अभी हैं, जो कि अपनी एक अलग पहचान बनाने के लिए मार्ग पर अग्रसर हैं, और इस कारण से इन्होंने एनसीसी में दाखिला लिया है, और इनका एक बेहतरीन प्रदर्शन रहा है शुरू से ही, और निश्चित रूप से आगे भी रहेगा। इन्हीं सन शब्दों के साथ मैं 35 बटालियन एनसीसी के कर्नल अमित रावत सर को मंच पर बुलाना चाहूँगा कि सर आएँ और अपने आशुवचन से बच्चों को संबोधित करें। उससे पहले मैं विद्या विहार के प्रिंसिपल निखिल सर को कहना चाहूँगा, सर आप एक बार बुके देखें माननीय कर्नल सर अमित रावत सर को सम्मानित करें, और मंत्री विराजमान डायरेक्टर सर को सम्मानित करें। सर एक फोटो। रिस्पेक्टेड डायरेक्टर साहब, प्रिंसिपल साहब, कर्नल मनीष वर्मा, द प्रेजेंट पीआई स्टाफ एंड ऑल कैडेट्स ऑफ विद्या विहार स्कूल, आई एम कर्नल अमित रावत। आई हैव रिसेंटली बीन पोस्टेड हेयर इन 35 बिहार एनसीसी बटालियन, and I have taken over the charge of this battalion on 2nd of July. It's actually immense pleasure and a different experience altogether from the army mainstream, which the God has now given me to serve the young cadets of NCC, National Cadet Corps. It will be my best endeavor, and of course I'll put my best foot forward in training the NCC cadets of the respective schools and institutions, and as well as Vidya Vihar School. I have heard a lot about your school, a very good reputation that this school carries, highly
talented cadets that we have in this school, and we will try to take you on from here to the next level. We will do our level best to keep sending our PI staff from, we'll spare them and send them to your school for the respective training. Alongside the caretaker who is there from the NC side in the school. Without taking much of our time, sir, today we have scheduled this activity as well, which is actually a good cause. And these are few of the activities which is the hallmark and the epitome of NCC. So we'll be undertaking these activities once we are through with the formalities of at the stage. So thank you very much, sir. And we will keep seeing you very often, and we will also undertake certain classes. We'll undertake a lot of activities, and you will find my presence at most of the times. Thank you very much, sir. Thank you. Vidya Vihar Avasiya Vidyalaya ke director mohoday Ranjit Kumar Paul sir ko manch bulana chahunga. Sir aaye aur apne bachchon se ke bachchon ko sambodhit kare. It's a big pleasure for me to welcome Mr. Amit Ahlawat, the senior commanding officer, 35 Bihar Battalion Purnia. Also, I am very happy to welcome our old friend, Mr. Manish Sharma, who is a present administrator here. We had very good relation with this your department, sir. After you have come to Purnia, it is your first visit to any school. That means you have first time, your first visit is to our school, Vidya Vihar Residential School. So we feel much better that you have chosen this school to visit first. I hope that in your, during your presence here, so long as you are in Purnia, we shall get much more in contact with you. Our students will also do as much as better as possible. And I wish that we meet again and again. Thank you very much. इसी के साथ वक्त की नज़ाकत को ध्यान में रखते हुए अगला कार्यक्रम आगे बढ़ाते हैं, जो कि है सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन का। ये ऐसे एनसीसी के बच्चे हैं जिन्होंने ए सर्टिफिकेट परीक्षा में उत्तीर्ण पास हुए और उन्हें सर्टिफिकेट दिया जाएगा। इस सर्टिफिकेट का महत्व मैं आपको बता दूँ, अगर आप एनसीसी ए सर्टिफिकेट पास करते हैं तो आप किसी भी, अगर एसएससी के या फिर आर्मी के किसी भी एग्ज़ाम में बैठते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के, तो आपको 2% या 1% बोनस मार्क्स मिलता है। अगर आप बी सर्टिफिकेट आपके पास है तो आपको 3% मिलेगा। अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है तो आपको सीएपीएफ एसी तक में भी, जो असिस्टेंट कमांडर में भी, आपको 5% का बोनस अंक दिया जाता है, जो कि एक काफ़ी महत्व रखता है ऐसे विद्यार्थियों के लिए जो कि वास्तव में प्रयत्नशील हैं अपने लक्ष्य को पाने के लिए, उन्हें काफ़ी प्रोत्साहन देता है। ए सर्टिफिकेट विद्यालय स्तर पर होता है 8th और 9th में। बी सर्टिफिकेट जो कि बी और सी सर्टिफिकेट कॉलेज स्तर पे होता है। जब आप ग्रेजुएशन में जाते हैं तो आपका दाखिला जब होता है स्नातक पार्ट 1 में, उसके बाद आप एडमिशन ले सकते हैं बी और सी सर्टिफिकेट के लिए। इसकी महत्ता राज्य स्तर पे भी है और राष्ट्रीय स्तर पे भी है। सबसे जदी जो बेहतरीन चीज़ है वो ये है कि एनसीसी अगर आप करते हैं तो निश्चित रूप से आपकी जो पीठ की रीढ़ की हड्डी है वो हमेशा सीधी हो जाएगी, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अगर एक बच्चा एनसीसी कैडेट है देन मस्ट बी ही इज़ वेरी डिसिप्लिन, बिकॉज दे आर फॉलोइंग देयर रूल्स, एनसीसी रूल, एनसीसी मोटो, दैट इज द यूनिटी एंड डिसिप्लिन।
Unity and discipline is the NC motto, and the discipline, that is the definition of discipline. When you know nobody is seeing you, you are not in front of any CCTV surveillance, but you are doing your work properly with honesty. That's called discipline. अगर आपको कोई देख रहा है फिर आप ईमानदार इसका that's called not discipline, that's called fear. So I hope you all students who has got NCA certificate today, they are very disciplined and follow the rules and आगे भी वो बच्चों को प्रोत्साहित करेंगे एनसी में जाने के लिए और अपना एक योगदान जरूर देंगे एनसी में. तो इसी क्रम में मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ और जिन्होंने ए सर्टिफिकेट परीक्षा पास की है उनके नाम है भरत मोहन. आगे आए और अपना प्रमाण पत्र. गुलशन कुमार. कैडेट्स क्लैप प्लीज कर. Look at Mayank Kumar. Mayank Kumar. आयुष भरद्वाज. प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं. कर्नल मनीष वर्मा सर से निवेदन है कि सर आए और बच्चों को संबोधित करें. रेस्पेक्टेड डायरेक्टर साहब, प्रिंसिपल साहब, कर्नल अमित अलावत एंड प्यारे बच्चों, इट्स ऑलवेज ए प्लेजर टू कम टू विद्या विहार रेसिडेंशियल स्कूल. ऑलवेज आई फील एट होम वेन एवर आई कम हेयर एंड आई ऑलवेज सी दैट द कैडेट्स ऑफ विद्या विहार और द स्टूडेंट्स ऑफ विद्या विहार will always be in first 4, 5 or maybe first or second in all the events. You have proved yourself number of times in number of examinations. As far as NCC is concerned, I am seeing that the level of interest and training is improving day by day, and I give this credit to Principal Sir. And also this time the number of cadets who participated in the annual training camp, please raise your hands. So this time I saw almost all the cadets who are part of second year, they were there for the camp. And you participated in various events, and I can see your faces because you won number of medals and prizes, and they must have come and shown it in the school also. So please continue with what you are doing, and it is actually an aspect of your character, an aspect of your personality. जो आप पढ़ाई करते हैं academics वो एक part है. एंड जो आप एनसीसी में सीखते हैं दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ योर लाइफ. सो काइंडली टेक इंटरेस्ट, इम्बाइब ऑल दोज थिंग्स एंड इट विल कम हैंडी समडे और द अदर. इट इज नॉट ओनली टू ज्वाइन सम सर्विस और जस्ट गेट ए जॉब समवेयर और गेट सम परसेंटेज एक्स्ट्रा बोनस मार्क्स. इट इज नॉट ओनली दैट. इट फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इट मेक्स यू ए गुड सिटीजन ऑफ द कंट्री. Wherever you are, if you are an ex-NCC cadet, you will perform better than others. That is the strength we give you in this 2-3 years of training. So take everything which is taught to you. It will remain somewhere in the back of your mind. You will do very well. In the same series, today we have come here for what?
माँ के नाम एक पेड़, वन कैडेट वन ट्री. सो दिस इज द मोटो दिस टाइम फॉर वृक्षारोपण. एवरी एनसीसी कैडेट इज सपोज टू प्लांट वन ट्री एंड लुक आफ्टर इट. एंड बेस्ट पार्ट इज यू पीपल आर पार्ट ऑफ ए रेसिडेंशियल स्कूल. इफ यू प्लांट योर ट्रीज हेयर यू कैन लुक आफ्टर टिल द टाइम यू लीव द स्कूल. एंड इफ सपोज नेक्स्ट टू थ्री ईयर्स यू हैव लुक्ड आफ्टर एंड आफ्टर 10 years 15 years यू कम यू मे फाइंड योर ट्री देयर. एंड दिस इज ए रिक्वायरमेंट टूडे. अवर ग्लोब द ग्लोबल वार्मिंग यू मस्ट बी रीडिंग एवरीवेयर. द ओनली वे टू रिड्यूस इट इज प्लांट मोर एंड मोर ट्रीज. सो एज ए इनिशिएटिव फ्रॉम एनसीसी वी आर ऑल्सो planting trees everywhere wherever possible. And this is the first school we have selected because whenever we think of going somewhere, the best school is Vidya Vihar. So when the point came ki where Kalna Amit should be taken, so we decided that Vidya Vihar should be the school. And the first school where we are doing this tree plantation is also Vidya Vihar. So I hope you people will try your best to save your tree, look after it, and by the time you leave this tree as a souvenir from your side. And whenever you come, you keep visiting the school because you always visit your alma mater. So whenever you come here, you will find your tree there. Thank you. जीवंत जवानी का औजस स्वर्णिम इतिहास रचाता है. जिस और जवानी जाती है उसी और जवाना जाता है. ये जो हमारे सामने बच्चे हैं विद्या विहार आवासीय विद्यालय के, ये वही बच्चे हैं जिधर इनका रुख मोड़ जाएगा दुनिया को ये उधर पलट सकते हैं. और इनके अंदर वो ताकत है तभी तो ये यहाँ अलग खड़े हुए हैं, अलग बैठे हुए हैं. अपने अंदर कैपेसिटी को पहचानो. इसी कार्यक्रम में आगे बढ़ते हुए जो आज का कार्यक्रम है पेड़ महोत्सव, क्योंकि अगर हरियाली नहीं रहेगी तो हरापन नहीं रहेगा. और जनजीवन पूरा का पूरा डिपेंड है हरियाली पे ही और प्रकृति पे ही. अगर प्राकृतिक का विनाश हो गया तो फिर हमारा विनाश होना निश्चित है. इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए मैं विद्या विहार आवासीय विद्यालय के माननीय उपाचार्य डॉक्टर गोपाल झा सर को बुलाना चाहूँगा. सर आए और धन्यवाद ज्ञापन करें. Well, good afternoon, our Chief Guest Colonel Amit Alawat, Colonel Manish Verma ji, our Reverend Director Sir Ranjit Kumar Pal ji, Principal of the School Nikhil Ranjan ji, NCC CTO, our colleague Mr. Sandeep Jha, and NCC officials, those who have come over here, and my dear NCC cadets. Really, this is a great honor for me to render a vote of thanks to these persons. लेकिन उससे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारे विद्यालय का जो उन्होंने चयन किया है कर्नल साहब अमित अलवा जी और एडमिनिस्ट्रेटर कर्नल मनीष वर्मा जी, यह वाकई हम लोगों के लिए बहुत ही सौभाग्य की बात है. सर, ये जो वन महोत्सव हम लोग मनाने जा रहे हैं, अक्सर एक शिक्षक के रूप में मैं वर्ग में किताब से हटकर कुछ चर्चा करता हूँ. मैं कहता हूँ वृक्षों को ऐसा है जो इसे तुम प्रकृति का अंग नहीं, इसे तुम अपने परिवार का अंग मानो. कारण ये हमारे फैमिली मेंबर की तरह है. थोड़ा सा चौंक जाते हैं बच्चे, जो ये कैसे. मैंने कहा तुमको लगता होगा जो जननी तुम्हारे घर में तुम्हारी माँ है, लेकिन हकीकत यह नहीं है. हकीकत यह है जो प्रकृति और पर्यावरण का सबसे जो मुख्य जो कंपोनेंट है वह पेड़ पौधे हैं. अगर ये पेड़ पौधे नहीं होते तो तुम्हारी माँ को ऑक्सीजन नहीं मिलता. अगर ये पेड़ पौधे नहीं हो तो साग सब्जी इत्यादि जो खाते हैं वो तुम्हारी माता पिता को नहीं मिलता. अगर ये पेड़ पौधे नहीं होते
तो निश्चित बात है इसी पर मवेशी का जीवन निर्भर करता है, उनको जाकर के दूध इत्यादि नहीं मिलता। तो कहो अगर तुम्हारी माँ को ऑक्सीजन ही नहीं मिलता, खाने के लिए फल फूल अगर नहीं मिलते, अगर दूध नहीं मिलते, कहने के लगता है दूध तो हमें जाकर मवेशी से मिलता है, लेकिन अल्टीमेट सोर्स उसका भी पेड़ पौधे ही है। भोजन लगता है ऐसे ही खेत में होता है, लेकिन अल्टीमेट सोर्स इसी उसका इस सारी बीज जाकर हमें प्रकृति से ही मिलते हैं। और सबसे बड़ी बात है जिस ऑक्सीजन के बगैर हम लोग 2-3 मिनट से ज़्यादा सर्वाइव नहीं कर सकते हैं, उसका अभी तक अल्टीमेट सोर्स ये पेड़ पौधे ही है। तो हर तरह से हम लोगों का जीवन जो है इसे इन्हीं पर निर्भर करता है। इसलिए जिस तरह से हम परिवार के सदस्य का महत्व देते हैं, अपने माता पिता का महत्व देते हैं, उसी तरह से ये प्रकृति जो है वह हम सबकी जननी के समान है, और इन्हीं पर हम लोगों का जो है सो प्राण आधारित है, इन्हीं पर हम लोगों का जीवन आधारित है। इसलिए इस तरह से वृक्ष के महत्व को समझते हुए हमें जो है सो इनके बारे में ध्यान रखना चाहिए। पेड़ पौधे सिर्फ लगाए ही नहीं, उनका कैसे संरक्षण हो इस पर भी ध्यान देना चाहिए। तो हर तरह की चीज़ चाहे भोजन हो, वस्त्र हो, आवास हो, उसका मुख्य सोर्स जाकर के पेड़ पौधे ही है। भोजन के बारे में तो कहना ही क्या, मैंने तो बता ही दिया। आवास अभी न मतलब ये पक्के मकान बनते हैं, लेकिन अभी भी गांव घर में बहुत सारे जग मकान फूस के ही होते हैं, और वही बांस, वही नाल पुआल इसी पर जा इसी से वो मतलब सॉरी घर जगह बनाए जाते हैं। तो जो कुछ भी हमको मिलता है इस प्रकृति से मिलता है, और प्रकृति के मुख्य अंग के रूप में, मुख्य घटक के रूप में ये पेड़ पौधे ही है। सूची पर्यावरण करके एक चैप्टर जब मैं पढ़ाता हूँ तो उसमें एक जगह बहुत अच्छी बात आई है, और सर 18 हमारे पुराण हैं, उसमें से एक पुराण है मत्स्य पुराण। मत्स्य पुराण में इस इन पेड़ों के बारे में जो कहा गया है, इसके महत्व के बारे में जो बताया गया है, वो कहा गया है जो 10 फूप समा बापी, 10 बापी समूह हृदय, 10 हृदय समूह पुत्र, 10 पुत्र समुद्र मा। अर्थात एक जो जलकुंड छोटा तालाब उसको बापी कहते हैं, वो 10 कुएं के समान है। एक तालाब यानी बड़ा तालाब वह 10 जलकुंड के समान है, 10 बापी के समान है। एक पुत्र का 10 तालाब के बराबर महत्व है, और एक वृक्ष का महत्व 10 पुत्र के समान है। सोचिए हमारे ऋषि महर्षि, हमारे पूर्वज, हमारे एंसेस्टर्स कितना पहले उन लोगों ने जान लिया था पेड़ पौधों के महत्व को। जो आने वाले दिनों में हमारी संतान इस प्रकृति के साथ छेड़छाड़ न करें, पेड़ की जरूरत तो होगी, अगर वे पेड़ काटें तो फिर से पेड़ लगाने का भी प्रयास करें। इस कदर बहुत पहले उन्होंने इसके महत्व को बताया है। तो आज आपने विद्या विहार को इस वन महोत्सव के लिए चुना, साथ ही साथ जाकर के मुझे पता चला अपने सहकर्मी संदीप जी से, जो यहाँ पर सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन उसका भी आज यहाँ पर आयोजन किया गया है, और इस आयोजन का सफलतापूर्वक निर्वहन हुआ और ये सब संभव हुआ आपके आने से। तो ये आपको विद्या विहार की ओर से मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। साथ ही साथ न केवल आपको, आपके साथ जो पधारे हुए जो भी कर्मचारीगण हैं, जो भी ऑफिशियल्स हैं, जो भी पर्सोनल्स हैं, उनको भी धन्यवाद देता हूँ। मैं धन्यवाद क्या दूँ अपने अभिभावक निदेशक महोदय श्री रंजीत कुमार पाल जी का, और साथ ही प्राचार्य निखिल रंजन जी का, लेकिन जो एक औपचारिकता है उसका निर्वाह करते हुए उनको भी मैं हृदय का अंतस्तल से धन्यवाद देता हूँ। और सबसे धन्यवाद के पात्र हैं जिन्होंने अपने कर्तव्य के बल पर इस प्रमाण पत्र को हासिल किया है, उन सभी NCC कैडेट्स को, उनको भी धन्यवाद देता हूँ। और साथ ही साथ से गुजारिश करता हूँ, एक जो प्यार के मोड़ पर मिल गए हो अगर, तो फिर मिलने मिलाने का वादा करो। प्यार के मोड़ पर मिल गए हो अगर, तो फिर मिलने मिलाने का वादा करो। आ गए हो तो जाने की जितना करो, जाते हो तो आने का वादा करो, जाते हो तो आने का वादा करो। धन्यवाद, आभार आप सभी का जो आपने हमारे इस नए रूप लेते हुए बच्चों को मोटिवेट किया, और इस आज की विशेष सभा को संबोधित किया, धन्यवाद। अब मैं इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए बच्चों से कहना चाहूँगा, आप लोग पीछे की गेट से प्रस्थान करेंगे, और सर